अरे चिंकी बेटा रुक जा, मम्मी दम है तो पकड़ के दिखाओ। अरे भिखारीन बच्ची, तुमने मेरी चिड़िया को क्यों तोड़ा? अब वापस दे। भैया मैंने नहीं तोड़ा। अरे मेरी बेटी से क्यों लड़ रहे हो? तुम्हारी बेटी ने ये देखो चिड़िया को तोड़ दिया है। मुझे 10 लाख रुपए चाहिए। हमने देखा है, मेरी बहन ने ये जानबूझकर नहीं तोड़ा है। अगर चिड़िया वापस नहीं किया तो ठीक नहीं होगा। ठीक है गंदे अंकल, मैं अभी तुम्हारी बोलती बंद करता हूँ। देखो मेरा कमाल। सबसे पहले इनको काट कर चिड़िया के शेप में बना लेता हूँ और अब इस पर पेपर को चिपका देता हूँ। और फिर अब बारी है पंछी को सेट करने की। कितनी भी मेहनत कर लो, तुम्हारी वीडियो को कोई भी लाइक सब्सक्राइब नहीं करेगा। नहीं, ये सभी लोग वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करेंगे। अब फटाफट से कलर कर देता हूँ। अरे वाह, हमारी चिड़िया बनकर तैयार हो गई। अरे वाह। अब बोलो गंदे अंकल। अरे बाप रे।